adaptive intelligent pipe health monitoring robot for fuel transportation system is a project that has been given jointly by the UAY and the Gas Authority of India Limited to us at IIT Kanpur, so that we can develop an experimental test setup and also the required solutions towards this direction, to develop the robot towards this direction. Now, the problem statement for this particular robot is that we have to develop a pipe inspection robotic system which can maintain the integrity and operability of the pipeline by scanning the pipe inner surface and report that during a real-time inspection of the pipe. You know very well that we have more than 13,000 kilometers of pipelines in our country, and in near future this will go to an extent of 30,000 kilometers. So there is a need to look into the health of these pipes in order to avoid calamities or catastrophes which may even cause loss of human life. And also, if we maintain the pipeline at a regular interval through this kind of a monitoring system, we will be able to save lot of maintenance cost that comes due to the failure of the pipeline or due to the failure of the delivery of the pipeline, the performance degradation of the pipeline. We should be able to save those costs. So that is why it is absolutely important for our country to develop pipe health monitoring robot in this direction. The solution that we have thought of is actually our laboratory, Smart Material Structures and Systems Laboratory, is famous for developing different types of smart sensors and smart actuators. So in this case, our solution is such that we can integrate some of these smart sensors into the robot, and that we can use for health monitoring of the system, and then subsequently these sensor data can be acquired in a microprocessor, in the memory, and then from there we can actually transfer the data, we can communicate the data through a wireless communication system. It can come to the operating system and the users will be able to know the current status of the pipeline as the robot moves through the pipeline. So our challenges are that how to mitigate particularly 90 degree bends and S types of bends, etc. There is no robot at present which can mitigate this type of challenges. Also, one of the other solutions that we have developed is in terms of three different kind of sensors: GMR based magnetic flux leakage sensor, piezoelectric touch sensor and optical sensor for the inspection, development of a novel passive speed control system, and graphical user interface design, most importantly, so that we can track the robot in a real life and we can classify the defect data. So this is what we are aiming at in this particular project. Ye pipe health monitoring robot hai, ye hum log ka third phase, final phase mein develop kiya gaya hai. Ye robot ka teen hissa hai, ye back plate hai, और ये मिडिल पार्ट है और ये फ्रंट पार्ट है. ये जो बैक साइड है, यहाँ से गैस का फ्लो हो रहा है, तो गैस इज हीटिंग एंड दिस लोकेशन एंड द रोबोट इज मूविंग इन दिस डायरेक्शन. अभी ये जो गैस का फ्लो हो रहा है और रोबोट का मोशन हो रहा है, ये मोशन का टाइम, यहाँ पे मोशन को स्टेबिलाइज रखने के लिए थ्री सेट्स ऑफ व्हील्स लगा हुआ है 120 डिग्री में. और सबसे पहला सेंसर जो है, ये है हमारा टच सेंसर. ये जो नवेल सेंसर है, ये पाइप सरफेस को टच करते हैं और जैसा ही इसमें बेंडिंग आ जाता है, वो बेंडिंग से वोल्टेज आ जाता है और वो वोल्टेज रिकॉर्डेड हो जाता है. पाइप सरफेस का जो स्क्रैचेस है, जो अनड्यूलेशन है, वो अनड्यूलेशन ये वोल्टेज में दिखाई जाता है.
तो वो कंप्यूटर जब वो डेटा को प्रोसेस करते हैं तो अब उनको पता लग जाता है कि पाइप में कहीं पे क्रैक हुआ या नहीं, या कहीं पे कुछ ग्रोथ हुआ या नहीं। ये है हम लोग का पहला सेंसर जिसमें IIT कानपुर का पेटेंट भी है। अभी आ गया हम लोग का दूसरा सेंसर। ये दूसरा सेंसर है मैग्नेटिक फ्लक्स का आधार पर। इसका बीच में हम लोग का इधर मैग्नेटिक जो फ्लक्स जेनरेटर यानी कि हाई पावरफुल मैग्नेट लगा हुआ है, और यहाँ पे है GMR सेंसर, जाइंट मैग्नेटोरेसिस्टिव सेंसर। ये फ्लक्स का लाइन यहाँ से आते हुए पाइप से घूमते हुए इधर चला जाता है, और ये अगर पाइप में कोई फ्रैक्चर है, फेल्योर है, तो इसमें जो कम ज़्यादा होता है फ्लक्स लाइन का, वो ये सेंसर में पता लग जाता है। ये है मैग्नेटिक फ्लक्स सेंसिंग टेक्नोलॉजी। और एक और सेंसिंग सिस्टम हम लोग का पास है, वो है LED LDR बेस्ड सिस्टम। यहाँ से LED लाइट निकालते हैं, और यहाँ पे एक LDR का सिस्टम है जो लाइट जो रिफ्लेक्टेड हो रहा है वो लाइट को मेजर करते हैं, और रिफ्लेक्शन का जो क्वालिटेटिव चेंज हुआ है उसी का आधार पर वो डिटरमाइन करते हैं कि कोई क्रैक है या नहीं। तो ये LED LDR, टच और मैग्नेटिक फ्लक्स, ये तीन तरीका का सेंसर ये रोबोट में लगा हुआ है। तीन सेंसर का जरूरत इसलिए होता है कि अगर कोई सेंसर कोई पर्टिकुलर क्रैक को मिस भी कर जाए, ये अदर सेंसर कैन एक्चुअली ट्रैक है। ये एक कारण होता है। दूसरा कारण होता है पाइप मेटालिक हो सकता है, नॉन मेटालिक भी हो सकता है। नॉन मेटालिक पाइप के लिए इस तरीका का जो सेंसर्स है ये अच्छा काम करेगा, मैग्नेटिक फ्लक्स वाला अच्छा नहीं काम करेगा। तो हमारा रोबोट वर्सेटाइल है। तीसरा कारण ये आ जाता है कि कभी कभी जो क्रैक हो जाता है वो डिटरमाइन करना इतना ही काफी नहीं है कि यहाँ पे क्रैक है, लेकिन ये भी इम्पोर्टेंट होता है कि क्रैक का नेचर क्या है। तो वो जो करोशन है, किस टाइप का करोशन है, ये LED LDR डेटा से आ जाता है। इसी वजह से ये तीन सेंसर सिस्टम ये एक अनोखा नॉवेल चीज है जिसका आधार पर ये रोबोट का पेटेंट भी है। और सबसे आखिरी में ये रोबोट का हेड है, और हेड हाफ हम सब लोग को पता होता है कि वो दिमाग के लिए होता है। वो रोबोट का माइक्रो प्रोसेसर्स भी इसमें है, ये हेड में, और इसी में ही इसको सारे मेमोरी वगैरह है, सारे डेटा जो आ रहा है सेंसर से वो जाके इसमें आ जाता है और इसमें रिकॉर्ड रहता है। और एकदम आखिरी में एक सिस्टम है जो शॉक एब्जॉर्ब कर लेता है, क्योंकि रोबोट का बाई चांस हाई वेलोसिटी में चलते हैं ये रोबोट। ये रोबोट अप टू 40 किलोमीटर पावर और स्पीड में भी चलते हैं, तो जब चलते हैं बहुत हाई स्पीड में तो अगर सामने कोई ऑब्स्ट्रक्शन आ जाए तो उससे ये हेड को बचा लेता है, ये पर्टिकुलर जो चीज़ है। और ये तीन चीज़ को साथ हम लोग कभी कभी एक एक्स्ट्रा चीज़ भी जोड़ देता है, वो है ये स्पीड कंट्रोलर सिस्टम। जब भी हम लोग का रोबोट को कोई पर्टिकुलर स्पीड रेंज में चलना आवश्यक होता है तब हम लोग ये स्पीड कंट्रोल सिस्टम को इस्तेमाल करते हैं। ये भी IIT कानपुर का एक पेटेंट है इसका ऊपर, क्योंकि ये एक नॉवेल सिस्टम है जिसमें जैसा ही रोबोट का स्पीड बढ़ जाता है तो ये एक सेंट्रीफ्यूगल गवर्नर सिस्टम है जो रोबोट को स्पीड कम कर देते हैं, और जैसा ही रोबोट का स्पीड कम हो जाता है तो फिर वो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स को कंट्रोल करते हुए रोबोट का स्पीड बढ़ा देता है। तो ये एक पैसिव स्पीड कंट्रोलर सिस्टम है, जो जरूरत पड़े तो हम इसको ये रोबोट के साथ लगा के भी चला सकता, तब ये तीन हिस्सा से चार पार्ट वाला रोबोट बन जाता है। ये पाइप सेल्फ बॉन्डिंग रोबोट है, इसको हम लोग यहाँ पे एक पाइपलाइन बिछी हुई है इसमें इंसर्ट करेंगे। इस रोबोट का काम ये है कि जैसे जैसे ये अंदर जाएगा और पाइपलाइन को कवर करेगा, उसके अंदर के अंदरूनी सरफेस पे जो भी जिस प्रकार के भी डिफेक्ट्स हैं वो उसको कैप्चर करेगा। यहाँ पे तीन प्रकार के सेंसर लगे हुए हैं जो ये काम बखूबी करते हैं। हमारे यहाँ पे IIT कानपुर में एसेंशियल लैब में दिस फैसिलिटी इज हियर। 12 बार का ये टैंक है जिसमें प्रेशराइज कंप्रेस्ड एयर भरा रहता है, एंड देन ये रोबोट को अभी हम लोग अंदर इंसर्ट करेंगे। उसके बाद ये क्लैंप सील करेंगे, देन उसके बाद हम लोग ये वॉल्व ओपन करेंगे। तो एक प्रेशराइज्ड एयर फ्लो इस रोबोट के पीछे से आएगी और रोबोट को आगे ले जाएगी। ये रोबोट
किसी मोटर या किसी ऐसे प्रकार के एक्चुएटर से नहीं चलता है, ये एयर फ्लो की एनर्जी से ये चलता है। इससे क्या है कि आपका एनर्जी भी सेव होता है और हमें अलग से कोई बैटरी नहीं लगानी पड़ती इस रोबोट को आगे ले चलने के लिए। अभी हम देखेंगे कि पाइप में कुछ डिफेक्ट्स जो कि बाहर से ये रोबोट कैप्चर कर सकता है। हमने ये रोबोट 3 अलग अलग मॉड्यूल्स के हिस्से में बनाया है। उसका कारण ये है कि ऐसा हो सकता है कि ये पाइपलाइन जो अभी आपको ज़मीन के ऊपर दिख रही है, ये ज़मीन के नीचे भी दबी रहती हैं, कम से कम 1 से 1.5 मीटर नीचे दबी रहती हैं। और कई बार ऐसा होता है कि ये पाइपलाइन स्ट्रेट ना हो, कई बार एल्बो की तरफ बेंड लें, 90 डिग्री बेंड लें। तो ये रोबोट जो कि मॉड्यूलर फैशन में डिज़ाइन किया गया है, इसका चासी ऐसा है कि ये इन तरीके के बेंड्स को बहुत आसानी से ही क्रॉस कर सकता है। तो इसकी एक सबसे खास विशेषता ये है कि दिस कैन पास थ्रू एनी ऑफ सच 90 डिग्री एल्बो बेंड्स एंड इट कैन ईजली कम आउट ऑफ दैट सर्कल। तो यहाँ पे हम आपको पाइपलाइन में मौजूद डिफेक्ट से परिचित कराएंगे। जैसे पाइपलाइन के बाहरी और आंतरिक सतह पे कई प्रकार के डिफेक्ट हो सकते हैं, जैसे कि किसी दो पाइपलाइन सेक्शन को जोड़ने वाले फ्लैंज को एक तरह का डिफेक्ट माना जा सकता है। इसी प्रकार से सेक्शन को जोड़ने वाली वेल्डिंग को एक डिफेक्ट माना जा सकता है। पाइप पे पड़े डेंट को एक डिफेक्ट माना जा सकता है और पाइप की सतह पे मेटल लॉस हो वो भी एक तरह का डिफेक्ट है। अभी बाहरी सतह पे ये डिफेक्ट हमने आपको दिखा दिया, इसी प्रकार से इन्हीं तरह के डिफेक्ट्स आपको अंदरी सरफेस पे भी मिल सकते हैं। तो ये हमारा जो रोबोट है वो बाहरी और अंदरी दोनों सरफेस पे इस प्रकार के सारे डिफेक्ट्स को कैप्चर करने में सक्षम है। ठीक है, ये जो मशीन है मल्टी स्टेज कंप्रेसर मशीन है, इसकी सहायता से हम लोग जो 12 bar का कंप्रेसर टैंक है उसमें हम लोग इसको कंप्रेसर फिल करते हैं। और ये जो स्क्रीन दिख रही है यहाँ पर हम लोग 4 bar फिल करते हैं मिनिमम और मैक्सिमम 12 bar तक फिल करते हैं कंप्रेसर टैंक को। अभी हम इसको चलते हैं रन करने के लिए। तो अभी हम लोगों ने, जैसा कि आप देख रहे हैं, ये पाइप सेक्शन का लॉन्चिंग स्टेशन है जहाँ पे हमने अभी रोबोट को इंसर्ट कर दिया है। अब इस टैंक में प्रेशराइज गैस ऑलरेडी भर चुका है, इसकी मदद से हम लोग ये वॉल्व ओपन करेंगे एंड यहाँ से प्रेशराइज गैस हमारे रोबोट को आगे ले जाएगी। जैसे जैसे रोबोट आगे जाएगा उसमें इंस्टॉल्ड 3 सेंसर हर एक सेक्शन को स्कैन करेंगे एंड उसके प्रति डेटा स्टोर करेंगे। एंड देन टूवर्ड जब ये स्कैनिंग पूरी हो जाएगी तब हम रोबोट को वापस से रिसीविंग स्टेशन से रिसीव कर लेंगे। अभी मैं आपको रोबोट रन करके दिखा रहा हूँ। ये वॉल्व है, जैसे ही मैं ओपन करूँगा प्रेशराइज्ड गैस इस मेन टैंक मेन पाइप में एंटर करेगी।